हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आपका दोस्त सलाहकार रजनीश और स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल रजनीश का नमस्कार। RAJNWSHKA दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि मैं आपके लिए कोई न कोई टेक्निकल वीडियो लेकर के आता हूं दोस्तों। तो आज इस कड़ी में दोस्तों मैं आपको एक ऐसे टॉपिक के बारे में बताऊंगा जो कि बहुत ही कॉमन है। एबीएस की लाइट क्यों ग्लो करती है, यानी एबीएस की लाइट हमारी कार में क्यों आती है और क्या क्या रीजन हो सकते हैं दोस्तों इसके। तो आइए दोस्तों हम जानते हैं कि एबीएस की लाइट हमारी कार में किस वजह से आती है दोस्तों। पहला कि हो सकता है कि हमारी कार का फ्यूज की वजह से ये प्रॉब्लम हमारी कार में आ सकती है, यानी लाइट ग्लो हो सकती है, ये भी एक रीजन हो सकता है। इसके अलावा दोस्तों जो सर्किट होती है, यानी सर्किट के अंदर सेंसर होती है जो कि मैग्नेट बनाती है। इसके अलावा वायर है, कई सारी वायर है जो एक रीजन हो सकता है कि वायर या तो कट जाए या टूट जाए किसी भी कारण से। तो एक ये रीजन हो सकता है कि एबीएस की लाइट आपकी कार में ग्लो करे दोस्तों। इसके अलावा एबीएस एक्चुएटर ये भी आपके कार में खराब हो सकते हैं, जिसकी वजह से एबीएस की लाइट आपकी कार में ग्लो करेगा दोस्तों। एबीएस एक्चुएटर के अंदर दोस्तों सोलेनॉइड होता है। इसके अलावा जो एबीएस का जो ईसीयू है, जो इसी के अंदर इनबिल्ट होता है दोस्तों, उसमें फेलियर होने की वजह से ये आपकी कार में एबीएस की लाइट ग्लो हो सकता है दोस्तों। इसके अलावा जो ब्रेक पैडल के स्विच होते हैं उसके फेलियर होने की वजह से भी आपकी कार में एबीएस की लाइट ग्लो हो सकता है दोस्तों। और एक और रीजन जो मैं आपको बताने जा रहा हूं दोस्तों कि जिस वजह से भी आपकी कार में एबीएस की लाइट आ सकती है दोस्तों। जी हां दोस्तों, यदि आपने अपने कार का टेल लाइट, यदि आपने चाइनीज टेल लाइट डलवा लिए हैं तो देखा गया है कि इस रीजन से भी गाड़ी के अंदर एबीएस के लाइट ग्लो करते हैं। जैसे इस चाइनीज टेल लाइट को हम रिमूव करते हैं कार से, यानी हटा देते हैं, ये एबीएस का लाइट ग्लो करना बंद कर देता है दोस्तों। जी दोस्तों, तो ये भी एक रीजन हो सकता है दोस्तों। इसके अलावा दोस्तों आपकी कार का जो व्हील वायरिंग है, कोई भी व्हील वायरिंग यदि उसमें आवाज है, नॉइज है और आपने उसको काफी टाइम से चेंज नहीं कराया, किसी भी रीजन से वो यदि टूट जाता है व्हील वायरिंग, तो ये भी एक रीजन होता है कि आपकी गाड़ी का एबीएस का लाइट ग्लो करेगा दोस्तों। इसके अलावा एक और जानकारी मैं आपको देता हूं दोस्तों कि यदि आपकी कार का टायर, जैसे 4 टायर आपकी गाड़ी में है और 4 टायर में से एक टायर का साइज यदि बड़ा होगा तो इस रीजन से भी आपकी कार का एबीएस का लाइट ग्लो होगा दोस्तों। मैंने आपको कोशिश किया है कि आपको एबीएस से रिलेटेड जानकारी आपके साथ शेयर करूं दोस्तों। आशा करता हूं कि आपको मेरा ये जानकारी अच्छा लगा होगा। तो आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन जरूर प्रेस कर लीजिए ताकि आपके साथ नया नोटिफिकेशन, नई नई वीडियो आपके पास आता रहे। दोस्तों आपका बहुत बहुत धन्यवाद मुझे सुनने के लिए। आपका दिन शुभ हो।